सौदे को आई शौक घरे में बिठा के तुम पकड़ लियो बाखर भाई, बाखर भाई इधर चले गया मेरे भाई 4-5 किलो का गया 1.5 किलो का। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू तमाम ग्रुप के भाइयों को। आज हम लोग निज़ाम सागर आए थे शिकार के लिए। तिलापिया ज़बरदस्त शिकार तो हो रहा है यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह। सलाम करते ये हमारे ख्वाजा भाई सीनियर शिकारी ज़बरदस्त तिलापिया का शिकार करते हुए। भाई साहब सलाम करो पूरे ग्रुप को। अस्सलाम वालेकुम। अच्छी निकाले खाली बड़े को बोलना है। ये इसको पता ना फिर आगे ला बंदना बाद में समझ करी ना मछली और ये हमारे ग्रुप के सीनियर बाखर भाई तिलापिया निकालते हुए। क्या बात है माशाल्लाह बाखर भाई। ग्रुप में देख रहे हैं आपको लोग। एक ज़ोर से सलाम करो।
पूरे ग्रुप को अस्सलाम वालेकुम। क्या मिनट तो बड़ा, अरे आधा किलो की है वो। क्या है इसका? अरे मादी है ये, मादी है नहीं। उन्हें सौदे को आई 100 के भरे में बिठा के तुम पकड़ लियो उसको। यहाँ मुंह काला कर बाखर भाई, बाखर भाई इधर। आखिर भाई बताओ। बड़ा चले गया ना रे भाई, 4-5 किलो का गया, 1.5 किलो का। बताओ बाखर। ये हमारे बाखर भाई और एक मार दिया पाम्पलेट। बैक टू बैक तिलापिया फिशिंग। बेहतरीन, ज़बरदस्त। अस्सलाम वालेकुम। ये आज बाखर भाई का शिकार है, रोहू है, पाम्पलेटा है, ज़बरदस्त। बेहतरीन पाम्पलेटा हमारे आज बाखर भाई, ज़बरदस्त। ये पलटाओ ना मेरा थाला पहले। हाँ पलटा लो। हमारे सुकून से जब तक